Morning. Good afternoon to all of you. So today, first of all, we will be revising the portion we have covered so far. Means a quick revision of the mathematical statistics. Okay. So many students were enjoying Diwali. So it may happen that in the enjoyment, some may forgot about the previous concepts. So let's give 2-3 minutes to the revision. So let me mention the date today. So today is 9th November 2021. 9/11 was a historic event, sad event happened this day. Anyway, so let's go back and get which topic were covered so far. If you remember, initially I had told you that before starting the unit 1, unit 1 means theory of probability. We had to understand the few concepts. Okay, so which are those concepts? First of all, we understood the counting principles. Okay, so there are two counting principles. First one is the addition principle and second one is the multiplication principle that we have studied. So in the addition principle, what we do, if m are the ways to perform a first task and n are the ways to perform the second task, and we have to perform any one or at least one, then it can be done in m plus n ways. Okay, then multiplication principle tells if you want to perform both, then you can do it m into n ways. Okay, so to give a little example, we have 5 black pens and 4 blue pens. Okay, so if any one pen you have to select, then it can be done in 5 plus 4 ways. This is addition. And if you have to select both the pens, then you have 20 ways, 5 into 4 ways. So this is a simple example. Okay, I hope you recall it very well. Now, then after this, we have studied the important concept like permutation and combination. Okay, so permutation and combinations. In the permutation, a permutation we usually denoted by NPR. Okay, n for total objects and r for selected objects. And there were 3 cases there. So all object distinct objects. Okay, I write here. In the permutation, it is a very important topic actually, permutation. So under the permutation, there were 3 cases, permutation of distinct or dissimilar objects. Okay, so what was the formula you were using in that? So NPR is equals to N factorial upon N minus R factorial. So this formula you were using, right? Now, what was about the case 2? Permutation of objects, not all different. Permutation of objects, not all distinct or dissimilar. Okay, means some may be repeating. In that case, we were taking all the objects. Okay, all objects you have to consider, no choice there. So in that case, what was the formula? N factorial upon, means total ways can be find out in N1 factorial into N2 factorial and so on, NK factorial, if there are K different kind of objects there. Okay, so we have already discussed on it. So I will, it's just a revision. Anybody want the explanation, they can go through the previous lectures, which I have already uploaded on the channel. So case 3. So case 3 means permutation with repetition. Permutation with. Hello.
Yes. Yes. बोलो बेटा. Permutation with repetition. In the permutation with repetition, what's going on? It is situation is same here. Okay. In both the cases, objects are distinct, but here no repetition. यहाँ पे repetition allowed नहीं है और यहाँ पे repetition allowed है. यही difference है. But objects are different. So here repetition is allowed. So in that case, NPR is equals to what? N into dash dash R times. किसी को कुछ कहना है क्या? Anybody want to say something? So this is N raised to power R. Okay. So this way you are getting the total arrangements. Okay. What is the difference between the permutation and combination? Permutation is the arrangement of objects, and combination is the selection of objects. Okay. So in permutation, there will be condition, there will be constraints, there will be arrangement there, and you want to do the things in that way only. Okay. Suppose I want a photograph and I want the newly married couple in the middle and the relatives on the either side. Then you have to take the do the arrangement in that way only. You cannot sideline the newly married couples, right? Okay. Couples must be in the center. If you add one more constant there, means condition there, that you want all ladies together, then all ladies will be on either side of the couple, newly married couple, and it indicates that all ladies together, it means all gents are also together. Then you can also form new condition. Okay, so let's revise. Newly married couple in the center and all ladies together. Okay, suppose somebody want different arrangement, that all the couples are together and newly married couples in the center. So in that also, then different arrangement will be there. So what I want to say, in permutation, the condition or order or constraints are important. Okay, everybody got it? Now combination. So let's revise the combination. This is just a revision. So combination is the selection of objects. There is no such constraints. Okay, it is the selection. You want, suppose there are three kinds of fruits in the fridge. Suppose 12 fruits are there and they are mixed. Out of some oranges are, apples are there, and then some guava, means peru, jo peru apan mantu. Okay, so these different kinds of fruits are there, and you want any fruit to eat, then it is a selection. Okay, and if you want a particularly apple only, then it's arrangement. I usually give this example. Okay, so it's daily life examples are easy to understand. So only one case is there, and only one formula. We indicate this by NCR. Okay, so NCR, there are different ways of representing the combination. You can also represent it like NCR like this, or you can also write combination of n objects or taken r at a time. So we are following this one, this method. Okay, this way of indication. Okay, so follow anyone. Okay, so what is the formula there? N factorial upon R factorial into N minus R factorial, right? And R must be less or equals to N. You cannot select more than the total object, right? Suppose there are 10 objects, then max to max you can select 10 objects, right? At a time. Out of 10 you can't select 11 objects or more than 10 objects, right? So it's very obvious. Number of objects you can select at max equal to the total objects. Okay, so this was the portion we have conducted last time, and we have solved few numericals. So let's have a look over them. So
So few examples we have conducted last time. So you can see over here, okay, and somewhere given you as a homework. I hope you have conducted the homework, you have solved the homework. If anybody remaining and not conducted, not solved the problems given for practice, so I request them, it's appeal that they do it today only, okay. Time to time we ask you to submit the copy. When you will be offline, I will immediately ask you to submit the assignment copy, okay. So that time it must be ready, okay. All the previous lectures are available on the channel, okay. Now let's come to the today's part, okay. So is this revision okay for you? रिविजन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? डायरेक्टली सिलेबस से स्टार्ट कर देना चाहिए? आप लोगों को क्या लगता है? सर रिविजन करिए. ओके सर रिविजन रिविजन सर. ओके तो ये कंटिन्यू रखना चाहिए ऐसा आपका बोलना है ना? ओके तो अभी हम आई गॉट योर पॉइंट ना. आई जस्ट वॉन्टेड द ओपिनियन. ठीक है अभी हम नेक्स्ट पोर्शन. हमने जैसे टिक किया ना कि प्रोबेबिलिटी को स्टडी करना है तो ये होना चाहिए ये होना चाहिए. तो अब हम यहाँ पे तीसरे स्टेप पे है ना. तो अभी थर्ड स्टेप पे हमको समझना है व्हाट आर द वेरियस टाइप्स ऑफ एक्सपेरिमेंट्स. एक्सपेरिमेंट यानी क्या होता है? ओके उसके बाद जो है सैम्पल स्पेस एंड इवेंट्स ये नेक्स्ट रहेगा. इसके बाद हम प्रोबेबिलिटी को डील करेंगे. सैम्पल स्पेस एंड इवेंट्स. ठीक है तो पहले नंबर पे था काउंटिंग प्रिंसिपल. दूसरे पे था परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन. थर्ड जो अभी हम ये देखने वाले हैं. तो इसमें अभी सबसे पहले मुझे बताओ कि एक्सपेरिमेंट मतलब क्या होता है. व्हाट डू मीन बाय एक्सपेरिमेंट? एक्सपेरिमेंट क्या कह सकते हैं हम? आप एक्सपेरिमेंट यानी कि एक्सपेरिमेंट अगर कहे तो हमको मोस्टली लैब हमारे सामने आ जाता है ना. तो लैब में जो एक्सपेरिमेंट चलता है जो मराठी में हिंदी में प्रयोग कहते हैं वो तो है एक्सपेरिमेंट. बट देर आर सम अदर एक्सपेरिमेंट्स विच स्टूडेंट्स आर डूइंग योर पीपल आर डूइंग बट यू डोंट नो दैट इट इज़ एन एक्सपेरिमेंट. ओके तो मैं ये कहूँगा कि एक्सपेरिमेंट का आधा कंसेप्ट आपको पता है और आधा नहीं पता है. ठीक है तो जो नहीं पता है ना उसी के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं. क्योंकि अगर हम प्रोबेबिलिटी की बात करेंगे तो प्रोबेबिलिटी डील्स विद द अनसर्टेनिटी. और जो भी एक्सपेरिमेंट लैब में होते हैं जैसे कि फिजिक्स का एक्सपेरिमेंट केमिस्ट्री का एक्सपेरिमेंट. ओके तो हमको पता होता है कि वहाँ पे विच स्टेप विल गिव विच आउटपुट. ओके तो लैब बेस्ड जो होते हैं वो एक्सपेरिमेंट जो होते हैं वो प्रेडिक्टेबल होते हैं. आप अगर इसका केमिस्ट्री के इसमें अगर दो केमिकल को एक साथ मिलाओगे पर्टिकुलर सिचुएशन पर्टिकुलर क्वांटिटी में तो थर्ड आने वाला जो रिजल्ट है आउटकम है वो क्या बनने वाला है आपको पता है. हाइड्रोजन और क्लोरीन अगर आप मिला दोगे एट अ पर्टिकुलर रेशियो यानी पर्टिकुलर क्वांटिटी आपको पता है हाइड्रोजन क्लोराइड ही बनेगा है ना. सो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन मिलाओगे पर्टिकुलर इसमें तो आपको H2O यानी कि वाटर मिलेगा. तो ये पहले से आपको पता है. तो मैं आपको बता दूं कि मोस्टली द लैब बेस्ड एक्सपेरिमेंट्स यहाँ पे वर्क नहीं करेगा. क्यों नहीं वर्क करेगा? क्योंकि ये प्रेडिक्टेबल है. वही हम समझने वाले हैं. दीज आर व्हाट प्रेडिक्टेबल और प्रेडिक्टेबल साइंस प्रेडिक्टेबल फिनोमेना के साथ हम स्टैटिस्टिक्स में डील नहीं करते. हमको ये समझना है कि अनप्रेडिक्टेबल कौन से है इसको हमें समझना है. और मैं आपको बता दूं कि ये आपको पता है यू नो इट बट यू डोंट नो दैट दिस इज कॉल्ड द एक्सपेरिमेंट इन स्टैटिस्टिक्स. ओके मैं आपको एग्जांपल्स देता हूँ. ठीक है तो सबसे पहले तो एक्सपेरिमेंट का आप ये समझ में लीजिए अंडरस्टैंड कीजिए. एक्सपेरिमेंट्स मीन्स अकॉर्डिंग टू मी इट इज़ अ सेट ऑफ एक्टिविटीज विच आर कंडक्टेड इन अ साइंटिफिक मैनर and which gives you some output. ठीक है कुछ एक्टिविटीज आप परफॉर्म करते हो स्टेप बाय स्टेप और उसके बाद जाके आपको कुछ रिजल्ट मिलता है उसका तो हम उसे एक्सपेरिमेंट कहेंगे. रिजल्ट मिलता है एक्सपेरिमेंट ऑब्जर्वेशन मिलते हैं. ओके
and to conduct that experiment, you are applying the theory which exists or as per your belief. Okay. So experiment यानी कि set of activities which gives you some outcome. तो ऐसे मैं कहूँगा. उसके बाद हम types देखेंगे. यहाँ पे हमको मैंने थोड़ा सा hint आपको दे दिया है. ठीक है. तो types यानी कि types किस basis पे types किया हमने कि whether that is predictable and unique or not. ठीक है. तो मैं यहाँ पे अभी आपको simple कर दूँगा. तो जैसे मैंने कहा कि deterministic experiment है ना, तो डिटर्मिनिस्टिक एक्सपेरिमेंट जो होता है वो हमको नहीं देखना. सबसे पहले आप प्रोबेबिलिटी पढ़ने वाले हो, ये ध्यान में रखना है. प्रोबेबिलिटी यानी कि चांस. इंडिया अगर वर्ल्ड कप T20 मैच अगर जो भी चैंपियंस ट्रॉफी जो भी है वो जीत गया है, जीतने ही वाला है, ये अगर आपको पता है तो फिर क्या फ़ायदा है बाकी चीज़ों की तरफ ध्यान रखने का, कौन जीता है कौन से मैच में. हमको पता है इंडिया जीत गया है तो फिर बाकी आगे देखने की क्या ज़रूरत है, कोई ज़रूरत नहीं. पर यही तो है ना कि हमको प्रोबेबिलिटी डील्स विद अनसर्टेनिटी. अभी इंडिया सेमीफाइनल में आएगा या नहीं आएगा, विच टीम विल बी इन द सेमीफाइनल, विच टीम विल गो, विच टीम विल विन द मैच, ये सब कैसे क्वेश्चन मार्क्स अनसर्टेनिटीज है. कोई बोल नहीं सकता कि बांग्लादेश कल को T20 चैम्पियन होगा. मैंने कोई मैच नहीं देखा है और ना ही मैंने, बस मैं एक जनरल वे बोल रहा हूँ. ओके, आई एम टॉकिंग इन अ जनरल सेंस. ओके, तो बता नहीं सकता कि कोई भी टीम जीत सकती है. अगर ये पहले से फिक्स हो कि नहीं इस बार ऑस्ट्रेलिया जीतेगा, इस बार नेक्स्ट टाइम इंग्लैंड जीतेगा, नेक्स्ट टाइम श्रीलंका जीतेगा, इंडिया जीतेगा, तो फिर हो गए मैच, फिर क्या देखने की जरूरत है. वाई द पीपल आर क्यूरियस अबाउट दिस गेम और एनी अदर गेम. ओके, तो अनसर्टनटी है इसलिए ही ज़्यादातर लोग वहाँ पे जाते हैं, देखते हैं मैच को, है ना, समझ में आया. तो प्रोबेबिलिटी वहीं पे आएगा जहाँ पे अनसर्टनटी है. और डिटर्मिनिस्टिक में क्या होता है, सर्टनटी है. आपको पता है कि दो केमिकल को एक साथ मिला दोगे तो आपको पर्टिकुलरली थर्ड वाला यही मिलने वाला है. ओके, तो यहाँ पे सर्टनटी है. यहाँ पे आप प्रिडिक्शन कर सकते हो कि नहीं ये मैं कर रहा हूँ ना, ये 1 2 3 4 स्टेप 5 फॉलो करो, आपको ये मिल जाएगा. आप अगर पत्थर फेंकोगे, इफ यू थ्रो द स्टोन इन द स्काई यू आर गोइंग टू गेट दैट स्टोन विल फॉल डाउन. इफ यू हीट द वाटर अबव 100 डिग्री सेल्सियस देन ऑटोमेटिकली इट विल स्टार्ट बॉइलिंग. फ्रिज में अगर आप 0 डिग्री सेल्सियस के नीचे वाटर रखते हो इट विल बिकम एन आइस. ओके, सो प्रेडिक्शन सर्टनटी है, प्रेडिक्शन पॉसिबल है, और इसमें जो है आउटकम यूनिक ही आएगा. यूनिक का मतलब क्या होता है कि आप वाटर को एक बार नहीं 10 बार नहीं 100 बार बॉइल करो, यानी कि हीट करो 100 डिग्री सेल्सियस, उसका रिजल्ट नहीं बदलने वाला है. 100 डिग्री सेल्सियस क्रॉस हुआ तो वो वाटर विल स्टार्ट बॉइलिंग. ऐसा कभी हुआ है आपने मेज़र किया है कि कभी 99 पे ही बॉईल हुआ है या फिर 90 पे ही बॉईल हुआ है या फिर कभी कभी 110 पे बॉईल हुआ है? ऐसा हो सकता है? ऐसा नहीं हो सकता है ना. तो ये चीज़ें फिक्स है, जैसे ग्रेविटी. यस, यानी आपको कुछ कहना है बेटा? ओके, आप मुझे कंफर्मेशन दे रहे थे. ओके, थैंक यू. तो ऐसा नहीं हो सकता, ग्रेविटेशनल कॉन्स्टेंट 9.8 है ना. ओके, तो ये भी कहीं चेंज होना. तो कहने का मतलब मुझे ये बताना है कि डिटर्मिनिस्टिक एक्सपेरिमेंट वो होते हैं जिसमें आप सर्टन होते हैं, आप प्रिडिक्शन पॉसिबल होता है और यूनिक होता है, बदलने नहीं वाला है. अगर पत्थर फेंकोगे तो नीचे ही आएगा, एटलीस्ट अर्थ पे तो आएगा. आई डोंट नो अबाउट द अदर प्लैनेट्स. ओके, तो यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स है तो उससे नीचे ही आएगा, है ना. तो ये सब चीज़ें हैं, तो इसीलिए इन्हीं चीज़ों की वजह से हम स्टैटिस्टिक्स में ये कोई काम का नहीं है. ये जो कंसेप्ट है डिटर्मिनिस्टिक एक्सपेरिमेंट है, जनरली हम कह सकते हैं कि फिजिक्स केमिस्ट्री है ना, मैथ्स में ज़्यादातर जो है हमको पता है. मैथ्स में भी हमको पता है ना कि कोई इक्वेशन हम सॉल्व कर रहे हैं, कोई इक्वेशन हम एग्जाम्पल सॉल्व कर रहे हैं तो हमको आंसर आने ही वाला है.
पर्टिकुलरली, उसमें क्या प्रेडिक्शन नहीं है, एग्जैक्ट है वहाँ पे सब, है ना। तो प्रेडिक्शन यहाँ पे प्रिडिक्टेबल होता है। डिटर्मिनिस्टिक एक्सपेरिमेंट्स आर दोज एक्सपेरिमेंट्स विच विच कैन बी प्रिडिक्टेड, विच आर सर्टन एंड हुज आउटकम इज यूनिक। तो मुझे लगता है कि ये तीन अगर कीवर्ड्स आपने ध्यान में रख दिया, है ना, तो आपको इसका मतलब समझ में आए। और ये भी पता चलना चाहिए कि प्रोबेबिलिटी के अंदर में ये चीज़ें नहीं चाहिए, क्योंकि प्रोबेबिलिटी अनसर्टेनिटी को फॉलो करती है ना। अनसर्टेनिटी के लिए हम प्रोबेबिलिटी यूज़ करते हैं, तो जहाँ पे सर्टेनिटी है वहाँ पे प्रोबेबिलिटी का कोई काम नहीं। सो वी आर नॉट डीलिंग विद दिस टाइप ऑफ एक्सपेरिमेंट, वी डोंट वॉन्ट लाइक दैट। ओके, सो वट वी वॉन्ट, नॉन डिटर्मिनिस्टिक एक्सपेरिमेंट, इसे हम रैंडम एक्सपेरिमेंट भी कह सकते हैं। और इनफैक्ट आगे जाके इसे हम रैंडम एक्सपेरिमेंट ही कॉल करेंगे। ओके, बट आपको दोनों चीज़ें पता होनी चाहिए। नॉन डिटर्मिनिस्टिक यानी ही इसी का मतलब होता है रैंडम एक्सपेरिमेंट। तो इसमें क्या होता है, अनसर्टन होता है, वॉट आउटकम विल कम दैट इज नॉट अनसर्टन, दैट इज अनसर्टन, वॉट आउटकम विल बी देयर इट इज नॉट नोन। ओके, दूसरी चीज होता है प्रडिक्शन नॉट पॉसिबल, अनप्रडिक्टेबल, प्रडिक्शन नॉट पॉसिबल, ठीक है। और उसके बाद जो है नॉट यूनिक, आउटकम भी इसका नॉट यूनिक, इसका आउटकम भी यूनिक नहीं आएगा, बदलते जाएगा। ओके, सो जस्ट अ मिनट, जस्ट अ मिनट, सो द आउटकम इज ऑल्सो नॉट यूनिक। तो मैं आपको एग्जाम्पल देना चाहूँगा क्योंकि इसे हमको समझना है अभी। ओके, सिंपल सिंपल एग्जाम्पल्स। तो अभी मैंने आपको बोला था कि एक्सपेरिमेंट्स कुछ आपको आधे पता है आधे नहीं पता है, बराबर है। यहाँ पे मैंने क्वेश्चन मार्क किया था, मैंने ये भी कहा था कि ये आपको पता तो है पर आपको ये नहीं रियलाइज था कि इसे ही हम नॉन यानी कि रैंडम एक्सपेरिमेंट कहते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए मैंने क्वेश्चन मार्क भी कहा था। चलो हम समझते हैं, जस्ट अ मिनट, ओके। तो इसमें समझते हैं, फॉर एग्जांपल अभी इसमें टॉसिंग अ कॉइन, देखो सिंपल सिंपल एग्जांपल है, टॉसिंग अ कॉइन, टॉसिंग अ फेयर कॉइन ना, इट शुड नॉट बी लाइक शोले वाला कॉइन। शोले के अंदर में दोनों तरफ जो वीरो और जय जो है वो, जस्ट अ मिनट, सॉरी फॉर इंटरप्शन, हेलो, ओके, टॉसिंग अ कॉइन, ठीक है। अब ये सिंपल सा, अब ये एक्सपेरिमेंट कहते हैं, यस इट इज़ एन एक्सपेरिमेंट। मैंने क्या कहा था, व्हाट इज़ एन एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट मीन्स सेट ऑफ एक्टिविटीज विच गिव्स यू सम आउटकम। ओके, तो इसमें भी एक्टिविटीज है ना, चूजिंग अ फेयर कॉइन, उसके बाद टॉसिंग इट, ओके, एंड देन यू विल गेट आइदर हेड, आई डी नॉट एच फॉर हेड, ओके, एंड टी फॉर टेल। काय म्हणतात त्याला मराठीमध्ये, हेडला छापा आणि काटा, काय काय म्हणतात? यस सर, राईट सर, छापा काटा, छापा, छापा म्हणजे हेड ना, ते नाही माहिती सर, यस सर, छापा आणि काटा, हेड म्हणजे छापा, टेल म्हणजे काटा, ठीक आहे, ओके, थँक्यू, सो थँक्यू व्हेरी मच। सो टॉसिंग अ कॉइन, इसमें अभी क्या हो सकता है, आयदर हेड और टेल। अगर कोई कहेगा कि मैं इसे प्रेडिक्ट कर सकता हूँ तो मैं उन्हें 10 कॉइन दूंगा,
आपने एक कॉइन आप कर रहे हो, ठीक है, अभी हेड आया फिर टेल आया फिर हेड आया, प्रेडिक्ट कर रहा है, ठीक है, फिर मैं उनको ना 10 कॉइन दूंगा और बोलूंगा अभी 10 कॉइन एक साथ देखो और मुझे बताओ यही सीक्वेंस आना चाहिए। सो कैन एनीवन डू दैट? एक बार हो भी सकता है पर बार बार इसे रिपीट कर सकते हो नहीं, ये अनप्रेडिक्टेबल। यस थैंक यू। तो टॉसिंग अ कॉइन ये क्या है, ये अनप्रेडिक्टेबल है, वो हेड भी हो सकता है टेल भी हो सकता है और बाय कोइंसिडेंस ये भी जस्ट कोइंसिडेंस वो जो हमने बोला है वो भी आ सकता है, हेड कहा तो हेड आया टेल आया तो टेल आया। तो उसके ऊपर मैंने सॉल्यूशन बता दिया, अगर मैंने 10 कॉइन दिया तो 10 के 10 सीक्वेंस सेम होने चाहिए, पर ऐसा नहीं होगा। सो टॉसिंग अ कॉइन इसमें क्या है, अनसर्टेनिटी, अभी नेक्स्ट कॉइन टॉस में क्या आने वाला है पता नहीं। अगर ऐसा होता तो क्रिकेट मैच में हर कोई वही कॉइन यूज करते ना, ओके, फेयर कॉइन का बात कर रहा हूँ, है ना, तो वहाँ पे भी पता नहीं होता है, इसलिए तो कॉइन टॉसिंग होता है ना मैच शुरू होने के पहले। उसके बाद अब देखो एग्जांपल कितने फैमिलियर है ना। उसके बाद थ्रोइंग अ डाई, फेयर डाई, वी आर टॉकिंग अबाउट द फेयर डाई, थ्रोइंग अ डाई फेयर डाई, डाई यानी कि आप जो सांप सीढ़ी में जो खेलते हो ना उसमें जो यूज होता है, ओके, सिक्स फेसेस जो होता है ना, 1-6 ये लिखा होता है सांप सीढ़ी में, जनरली हम यूज करते हैं स्नेक एंड लैडर, तो इसमें हम ये यूज करते हैं। सो डाय, तो हर एक सिक्स फेसेस आर देयर एंड देयर इज 1-6 नंबर्स आर रिटेन। सो व्हेन यू थ्रो अ डाय व्हाट विल बी द आउटकम और व्हाट विल बी द नंबर ऑफ अपोनेंट्स फेस आपको नहीं पता होता है, पर आपको एक चीज पता होती है कि 1-6 में से कोई एक अपियर होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे भी देखो व्हाट विल ऑकर इन द नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट क्या है, डाय थ्रो करना, ओके, तो उसमें भी आपको पता नहीं होता है कि विच नंबर विल अपियर ऑन द अपरमोस्ट फेस। इसमें भी प्रेडिक्शन कोइंसिडेंटली हो जाएगा, बट अगेन आई विल आस्क देम टू परफॉर्म इट 10 टाइम, देन एवरी टाइम मे नॉट पॉसिबल टू गिव द करेक्ट प्रेडिक्शन, राइट। तो प्रेडिक्शन नॉट पॉसिबल, नॉट यूनिक, आपका आउटकम बदलते जाता है, कभी 1 आएगा कभी 2 आएगा कभी 6 आएगा, सो एनी पैटर्न विल बी देयर, तो इसमें भी हम प्रेडिक्शन नहीं कर सकते हैं। देन अपीयरिंग फॉर एन एग्जाम, I'm not talking about your exam, I'm talking some competitive exam, appearing for UPSC and BSC exam, okay. So, इतना confirm तो कोई नहीं होता है कि होने ही वाला है या फिर होगा ही तो first ही आएगा, second rank ही आएगा, ranking क्या रहेगा, and appearing for an exam, okay. तो इसमें भी पता नहीं है हमको क्या होने वाला है, है ना, pass होगा या fail होगा, है ना, वहाँ पे etiquette वाला चीज़ नहीं होता है, ठीक है, either pass or fail. So, all these examples, है ना, या फिर playing cards, how many cards are there in a pack? Yes? 52. आप बता सकते हैं उसमें types कितने होते हैं? Just number बता दो, 2, 3, 4. How many types of cards are there in a pack? 4 types. Okay, very good. We'll come to that after this lecture. Okay, so playing cards. So there are 4 types of cards in that. 52 total cards are there and 13 types are there. So there is a spade. Okay, then there is a club. Chidi apan manto yala, spade manje asmar, speak asa manto. Then club, then heart. And then diamond are there. So all are 13. So the point is playing cards and 52 cards में से आप randomly है ना एक card select करें, so you are not knowing which type of card is there, यानी कि 4 types है उनमें से कौन सा आने वाला है आपको पता नहीं होता है ना, so it can be any one of this, but आपको पता है कि either it can be spade, club, heart or diamond, okay? तो ये जो regular example हमने लिखा है इसमें क्या common चीज़ आप देख रहे हो, ये सारे एक्सपेरिमेंट के अंदर में अनसर्टेनिटी है, प्रेडिक्शन पॉसिबल नहीं है इफ वी इग्नोर द कोइंसिडेंसेस। इसके बाद इसमें आउटकम भी यूनिक नहीं आ रहा है, तो ये सारी चीजें कॉमन है, ठीक है। तो अनसर्टेन, नॉट प्रेडिक्टेड एंड देन आउटकम इज नॉट यूनिक, तो ऐसे एक्सपेरिमेंट को हम कहते हैं नॉन डिटर्मिनिस्टिक एक्सपेरिमेंट और रैंडम एक्सपेरिमेंट। So in probability we are
dealing with only those experiments which are of random nature or random experiments. Okay, so always remember this fact. So hope you are all clear with this. Okay, so is there anyone having doubt between the deterministic and non-deterministic experiment? Yes, anyone can speak. If anybody have either give a if you understand it, then you blow your thumbs. Okay. Yes, if you understand. Okay, so all of you understand it, right? Okay, okay, thank you. So this is the basis and you have to remember it. Non-deterministic experiment you are using or random experiment we are using in the probability. Okay, then after that, one more important concept. Now we are moving to the final concept you need to understand before starting the probability. Okay, that is the sample space and events. So I write over here sample space. Okay, in probability we denote this with this symbol omega and then R capital. Okay, so this is a standard notation and this is mostly found in some means local published books you use this symbol, but this is the standard reference book you use this symbol only. Okay, this symbol sample space. So what do we mean by a sample space? Let's understand. Okay, it is a set of all possible outcomes. Set of all possible outcomes. Set of all possible outcomes in a random experiment, not any experiment, only random experiment. Okay, it is a set of possible outcomes in a random experiment. ओके अगर आप अगर डिटर्मिनिस्टिक एक्सपेरिमेंट लेते हो और उसके पॉसिबल तो वो नहीं चलेगा, रैंडम एक्सपेरिमेंट होगा तो इसमें मैं पॉसिबल एग्जांपल ऑलरेडी हमने डिस्कस किया हुआ बट मैं ये वापस से यहाँ पे लिखता हूँ, जैसे कि टॉसिंग अ फेयर कॉइन, टॉसिंग अ फेयर कॉइन. ठीक है, तो इसमें जो भी पॉसिबिलिटीज है, जब आप एक फेयर कॉइन टॉस करोगे तो पॉसिबिलिटीज क्या आएगा, आइदर इट विल बी हेड और टेल. तो ये जो पॉसिबिलिटीज है आइदर हेड और टेल, दैट इज अ सेट कॉल्ड एज अ सैंपल स्पेस. अगर आप दो कॉइन टॉस करते हो, टॉसिंग टू फेयर कॉइंस, दो कॉइन टॉस करोगे तो क्या आउटपुट आएगा? अब ये कैसे डिसाइड करेंगे, एक मैं थोड़ा सा साइड में एक हम ये लिख देते हैं कि 2^n आउटकम्स मिल सकते हैं. एन यानी कि कॉइन टॉसिंग की बात कर रहा हूँ मैं, कॉइन टॉसिंग अगर है तो आपको 2^n आउटकम मिलेगा. अगर एन यानी कि एन इज इक्वल टू 1 यानी कि सिंगल कॉइन, सिंगल कॉइन यानी कि कितने आउटकम्स होने चाहिए, 2^1 मीन्स 2 आने चाहिए. अगर आप दो कॉइन ले रहे हो तो एन इज इक्वल टू 2 हो जाएगा, 2^2 यानी कि 4 आउटकम्स रहेंगे. इसी तरीके से अगर आप एन इज इक्वल टू 10 लेते हो तो आउटकम्स कितने होने चाहिए, पॉसिबल आउटकम्स कितने होने चाहिए, 2^10. ओके, तो आप कैलकुलेट करके देखो कितना आएगा, 1024 समथिंग आएगा, इतने आउटकम्स होने चाहिए. तो अगर कॉइन टॉसिंग का एक्सपेरिमेंट है तो 2^n आउटकम्स होने चाहिए. गॉट इट? इफ यू अंडरस्टैंड प्लीज ब्लो योर थंब. ओके, थैंक यू. तो हाँ, तो अभी टॉसिंग ऑफ टू कॉइन्स, तो यहाँ पे कितने आउटकम्स होने चाहिए, यस टेल मी. एन यानी कि टोटल आउटकम्स, टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स. तो यहाँ पे 2 आएगा, 2^1 2. यहाँ पे क्या आएगा, 2, यहाँ पे 2 कॉइन्स है ना, तो यहाँ पे 2^2 मीन्स 4 आउटकम्स आएंगे. बट वॉट आर द पॉसिबल आउटकम्स दैट वी हैव नॉट रिटर्न, उसका भी एक तरीका है ना. तो जैसे आपने देखा कि 4 आउटकम्स है ना, मैं इसको इरेज कर देता हूँ, ये आपको समझ में आ गया है. ओके, तो अभी हमने जैसे देखा कि कॉइन अगर रहा तो हमें आउटकम्स कितने मिलेंगे, 2^n आउटकम्स मिलेंगे. उसी तरीके से अगर हम डाई थ्रो करते हैं, डाइस
सिंगल डाइस, सिंगल अगर डाइस है तो डाइस कहते हैं नंबर ऑफ डाइस मोर देन टू, टू और मोर डाइस देन सिक्स. तो डाई को कितने फेसेस रहते हैं? सिक्स. तो सिक्स रेज़ टू पावर एन. अगर आप सिंगल डाई अगर थ्रो करते हो, यानी कि सांप से भी जो आप यूज़ करते हो क्यूब उसकी बात करो, तो सिक्स रेज़ टू पावर यानी कि सिक्स रहेगा. जब दो डाई थ्रो करते हो ओके तो उसमें फिर रहेगा सिक्स टू यानी कि 36 आउटका एंड दिस विल कंटिन्यू. ठीक है, ये समझ में आ गए आपको? ब्लो योर थम्स कि कॉइन में कितने आउटकम्स होंगे, डाई में कितने आउटकम्स होंगे, ओके, एज पर द नंबर ऑफ कॉइन एंड टॉस, कॉइन एंड डाई. तो ये एक जनरल, ये जनरल एक आपको फार्मूला है जिससे आप कॉइन में कितने आउटकम्स रहने चाहिए, डाई में कितने आउटकम्स रहने चाहिए आपको पता चलेगा. ठीक है, तो अभी मैं बात कर रहा हूँ कि फोर, अगर टू कॉइन्स है तो टू कॉइन्स में भी क्या आउटकम्स रहने चाहिए. अभी मैं टोटल आउटकम्स की बात कर रहा था, अब मैं कहूँगा कि वो आउटकम में कौन से एलिमेंट होने चाहिए, है ना, वो बता रहा हूँ. वो कैसे डिसाइड करना है? बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है. अगर दो कॉइन अगर है तो आपको दो रो बना लेना चाहिए, फर्स्ट रो सेकेंड रो. ठीक है, बहुत ही सिंपल और आसान तरीका, आपको लर्न करने की कोई ज़रूरत नहीं है. ठीक है, तो अभी टू अगर कॉइन है तो दो कॉलम बना लेना चाहिए ऐसे, और आपको फर्स्ट कॉलम में क्या लिखना चाहिए, फोर आउटकम्स है ना ये, इसको देखना. तो इसमें से हाफ टाइम्स आप एच लिखो, हाफ टाइम्स आप टेल लिखो, और उसके बाद क्या करो आप अल्टरनेट लिखो, एच टी एच टी, है ना. तो यहाँ पे आउटकम्स क्या हो गए, एच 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 टी, जैसे इनको कंबाइन करो एच टी फिर टी एच फिर टी टी, ये हो गए आपके फोर आउटकम, ये पॉसिबल आउटकम टॉसिंग टू कॉइन्स. यही चीज़ हम टू कॉइन्स के लिए, थ्री कॉइन्स के लिए कर सकते हैं. एन इज इक्वल्स टू थ्री, टॉसिंग थ्री कॉइन्स है. मैं अब पूरा लाइन में लिख रहा हूँ वहाँ पे. अब इसमें कितने होने चाहिए, कौन मुझे बताएगा? टोटल आउटकम्स इफ थ्री कॉइन्स आर टॉस्ड कितने होने चाहिए? यस अनम्यूट एंड टेल. यस एग्जैक्टली. तो अभी मैं क्या, वेरी गुड वेरी गुड. तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं जैसे तीन कॉइन, दो कॉइन थे तो वहाँ पे मैंने दो ही कॉलम लिखा था, अब मैं तीन कॉलम है, थ्री कॉइन्स है तो मैं तीन कॉलम बनाऊँगा. इट्स दैट सिंपल. ओके, कहीं कुछ भी लर्न करने की ज़रूरत नहीं, बाय हार्ट लॉजिक आप देखो, वो लॉजिक के ऊपर काम करो. ठीक है, तो आठ है ना, अब इसको आप क्या करो, पहले रो के लिए फोर फोर में डिवाइड कर दो. तो फोर टाइम्स यू राइट एट, फोर टाइम्स यू राइट टेन, ये लॉजिक कंटिन्यू रहेगा. अब फोर के भी फोर कर दो, नेक्स्ट फोर कर दो. अभी देखो आपको क्या करना है, सिर्फ उसको डिवाइड करना है टू टू. तो यहाँ पे टू टाइम्स एट लिखो, टू टाइम्स टेन लिखो, टू टाइम्स, अल्टरनेटली इसको फॉलो करो, ये हो गया. अब इसको भी आगे वन वन करो, ये बाय नहीं सबके लिए हो रहा है. तो अभी इसे हेड टेल, हेड टेल, हेड टेल, हेड टेल. यहाँ पे कहीं भी कोई आपको लर्न करने के लिए स्ट्रेस होने की ज़रूरत नहीं है, है ना. तो आप ये कॉम्बिनेशन उठा लो, यहाँ पे लिख लो, है ना. यहाँ पे क्या लिखूँगा, एच एच, बताइए मुझे, एच एच टी, यस एच टी एच, सेव इट मी, हाँ एच टी टी, उसके बाद टी एच एच, टी एच टी, टी टी एच, टी टी एच, एंड लास्टली टी टी टी. ठीक है, सो यू कैन काउंट इट, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट, कहीं भी आपको स्ट्रेस नहीं आए, है ना. तो स्ट्रेस नहीं लेना, ऐसे आप तीन नहीं दस नहीं बीस सौ के लिए भी आप कर सकते हो, नॉट अ प्रॉब्लम. और कहीं पे भी आपको स्ट्रेस नहीं करना पड़ेगा, है ना. यू कैन कंटिन्यू फॉर फोर फाइव सिक्स सेवन एनी कॉइन यू वांट. अगर दस कॉइन को भी अगर आप आउटकम डिसाइड करना चाहते हो, पॉसिबल आउटकम्स, तो आप ये तरीका फॉलो करो. ठीक है, ओके, इफ़ यू अंडरस्टैंड इट यू प्लीज ब्लो द थम्स. तो हमने देखा सैंपल स्पेस. तो सैंपल स्पेस का मतलब क्या होता है, सेट अप ऑल पॉसिबल आउटकम्स इन अ रैंडम एक्सपेरिमेंट. ठीक है, तो अभी जब हम प्रोबेबिलिटी से डील करेंगे
तो प्रोबेबिलिटी में डिस्कस करते हुए सैंपल स्पेस हमको एक्सपेरिमेंट के सारे जो भी एक्सपेरिमेंट आप परफॉर्म करोगे तो उसके पॉसिबिलिटीज क्या है ये हमको सबसे पहले मेंशन करना पड़ता है. तो सैंपल स्पेस को हमको सबसे पहले लिखना पड़ता है, सबसे पहले एक्सपेरिमेंट को देखना पड़ता है ना. तो उसके बाद रैंडम एक्सपेरिमेंट है तो हम प्रोबेबिलिटी का कंसेप्ट अप्लाई करेंगे और फिर उसमें सैंपल स्पेस हम आइडेंटिफाई करेंगे. सैंपल स्पेस आइडेंटिफाई करने के बाद जो भी इवेंट है, अब हम आते हैं नेक्स्ट टाइप के इवेंट्स. इवेंट अब मैं ये जो तीन एग्जांपल मैंने लिखा है इन्हीं में से, ये तीन एग्जांपल में से मैं आपको इवेंट का मतलब समझाऊंगा. ठीक है ओके. इवेंट इवेंट यानी कि क्या होता है, व्हाट डू मीन बाय इवेंट. इवेंट इज एन सबसेट ऑफ सैंपल स्पेस. इवेंट इज अ व्हाट इज एन इवेंट सबसेट ऑफ sample space. क्या मतलब होता है सबसेट का. सपोज ए इज सबसेट ऑफ बी. मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको, है ना. एग्जांपल के थ्रू हम इजीली समझ सकते हैं. अब मैं इसको ना डिलीट करता हूँ, ये आपको समझ में आ गया है. एन इवेंट इज ए सबसेट ऑफ सिंपल सैंपल स्पेस. तो मतलब क्या हुआ इसका, व्हाट डू मीन बाय दैट. मैं यहाँ पे ना दो सेट निकालता हूँ अभी, है ना. या फिर ए को मैं डिफाइन करता हूँ 1 2 3 4, ठीक है, सिंपल सा एग्जांपल. बी को मैं लिखता हूँ 1 2 3 4 5 up to 9. अब मुझे बताइए विच सेट इज सबसेट ऑफ विच वन. ए इज सबसेट ऑफ बी. एग्जैक्टली ए इज अ सबसेट ऑफ बी. इसका मतलब क्या हुआ, ए के सारे एलिमेंट बी में प्रेजेंट है, बट कन्वर्स नॉट ट्रू. ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा कि बी के सारे एलिमेंट ए में रहेंगे, है ना, बराबर है. तो इसी का मतलब क्या होता है, कोई भी इवेंट अगर आप डिफाइन करते हो तो उसमें जो एलिमेंट्स है, आउटकम्स है, वो सारे के सारे सैंपल स्पेस में ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं, है ना. मैं अभी एग्जांपल के थ्रू आपको बताऊंगा. तो इवेंट इज आल्सो अ सबसेट ऑफ सैंपल स्पेस, पहली बात ये आपको ध्यान में रखना है. दूसरी चीज जो आपको ध्यान में रखना है वो ये है कि इवेंट्स आर ऑलवेज जनरेटेड बाय कैपिटल लेटर्स. कैपिटल लेटर्स यानी कि जैसे अभी मैंने यहाँ पे सामने लिखा है कैपिटल ए. अल्फाबेट जितने 26 अल्फाबेट्स में से कोई भी अल्फाबेट आप यूज कर सकते हो, बट आपको इवेंट को मेंशन करने के लिए कैपिटल लेटर्स ही लिखने पड़ेंगे. और तीसरी चीज आपको ये लिखना है कि जो भी एलिमेंट्स रहेंगे वो इवेंट्स के अंदर में जो एलिमेंट्स रहेंगे, या फिर आप कह सकते हो आउटकम्स, है ना, उसके अंदर के एलिमेंट्स को आप स्मॉल केस लेटर्स में डिनोट कर सकते हो. जैसे कि एक्स है, एक्स अगर आपका आपने डिनोट किया है एक्स इज अ इवेंट, ओके, तो फिर उसके एलिमेंट को आप ये कह सकते हो, उसके अंदर जो कंटेंट है उसको आप स्मॉल लेटर से x1, x2, आप जितने भी है उसको ये कर सकते हो. ठीक है, मैं एक एग्जांपल लेना चाहूँगा यहाँ पे. ठीक है, तो इवेंट, अभी इवेंट्स को अच्छे से समझ लो तो उसके बाद फिर हम उसके टाइप्स को भी समझेंगे. तो अभी मैंने टॉसिंग ऑफ टू कॉइन्स दिया था, बराबर, ये एक्सपेरिमेंट, ये पहला एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, टॉसिंग टू कॉइन्स, या फिर है ना. तो मेरा एक्सपेरिमेंट क्या है, टॉसिंग टू कॉइन्स, उसमें सैंपल स्पेस क्या है, ये यहाँ पे नहीं, यहाँ पे लिखना चाहिए, ये तो एक्सपेरिमेंट है. एक्सपेरिमेंट क्या है, टॉसिंग टू कॉइन्स, फेयर कॉइन्स, उसमें सैंपल स्पेस में एलिमेंट क्या आएगा, एच एच, एच टी, टी एच और टी टी, बराबर. 2^2 यानी कि 4 आउटकम्स रहेंगे, एन इज इक्वल्स टू 4. तो अभी मैं इवेंट डिफाइन कर रहा हूँ क्या, बोथ हेड्स. लेट ए यानी कि मुझे कैसे चाहिए अभी इवेंट, बोथ हेड्स. मैं दो कॉइन टॉस कर रहा हूँ, फेयर कॉइन्स, और मुझे दोनों हेड ही चाहिए. तो यहाँ पे क्या आएगा, उसका आउटकम एच एच आएगा. सबसेट ऑफ सैंपल स्पेस, आप कोई भी इवेंट डिफाइन करो वो सारे एलिमेंट सैंपल स्पेस में प्रेजेंट रहेंगे, ऐसे ही हमने डिफाइन किया है ना, सबसेट ऑफ सैंपल स्पेस. इवेंट इज अ सबसेट ऑफ सैंपल स्पेस. अब मान लो कि कोई भी इवेंट डिफाइन करो, कम से कम उसमें एटलीस्ट वन हेड तो होना चाहिए, एटलीस्ट वन हेड, यानी कि ऐसे सारे इवेंट्स आएंगे जिसमें कम से कम
कम से कम उसमें एक हेड तो होना ही चाहिए, तो ऐसे कौन से आउटकम्स आएंगे? एच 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 टी टी एच, क्या उसमें टी टी आएगा? विल टी टी अपियर इन दैट बोथ देयर? यस और नो? नहीं आएगा, बिकॉज हाउ वी आर डिफाइनिंग द इवेंट, मिनिमम वन हेड, एटलीस्ट वन हेड, तो ये सारे इसमें एटलीस्ट वन हेड है. टी टी क्यों नहीं आए? क्योंकि देर इज नो हेड देयर. ओके, सो यहाँ पे इसमें क्या आएगा, तो ये इसका इवेंट हो गया. तो आप कई इवेंट डिफाइन कर सकते हो. एक एक और हम इवेंट डिफाइन कर लेते हैं. ये सारे एग्जांपल आपको ये समझने के लिए है कि इवेंट होता क्या है. मैंने कहा कि सबसेट ऑफ सैम्पल स्पेस, तो हमको ये देखना है कि सारे इवेंट्स के सारे एलिमेंट इसमें ऑलरेडी प्रेजेंट है, इसके बाहर से कोई नहीं आएगा. अगर आप दो कॉइन टॉस कर रहे हो ना, तो दो कॉइन में ये सब पॉसिबिलिटीज है. व्हेन यू टॉक पॉसिबिलिटी, इससे बाहर कुछ नहीं होगा, इससे अलग कुछ नहीं होगा, है ना. तो दिस इज अ यूनिवर्सल सेट. एक इवेंट के लिए सैंपल स्पेस यूनिवर्सल सेट होता है. अंडरस्टैंड? यूनिवर्सल सेट यानी कि उसका यूनिवर्स वही हो गया जो सैंपल स्पेस में है, उसके बाहर से कुछ नहीं. अगर आप दो कॉइन टॉस करोगे तो ऑलरेडी सैंपल स्पेस में सारे पॉसिबिलिटीज ले लिए हैं. तो दो कॉइन टॉस करोगे तो थ्री हेड के आप उम्मीद नहीं रख सकते हो, है ना. तो जैसा एक्सपेरिमेंट रहेगा वैसा सैंपल स्पेस रहेगा, और सैंपल स्पेस में सारे पॉसिबल आउटकम्स होते ही. तो फॉर एनी इवेंट सैंपल स्पेस इज अ यूनिवर्सल सेट. अभी थर्ड एक एग्जांपल लेते हैं, नो हेड्स. आप मुझे बता सकते हैं इसमें कौन सा एक्सपेरिमेंट कौन सा आउटकम आएंगे? टी टी. एग्जैक्टली, ठीक है. तो यस, अब मैं आपको एक्सप्लेन फिर से एक बार एक्सप्लेन करूंगा. आप ए बी सी तीन इवेंट्स हमने डिफाइन किया है, बराबर. अभी इसके अंदर जो है मैं इसको बोल सकता हूँ कि ये ए वन में इसको डिनोट कर सकता हूँ, ठीक है. मैंने कहा कि इवेंट्स को कैपिटल लेटर्स और एलिमेंट्स को स्मॉल लेटर्स. तो आप अगर चाहो तो इसको आप, अगर ये ए है तो इसको स्मॉल इवेंट कर सकते हो, ये बी है तो इसको आप बी वन बी टू बी थ्री. मैंने क्या कहा कि आउटकम जो है उसके अंदर में, इवेंट के अंदर, उसको स्मॉल लेटर से डिनोट करना है. तो ये से कर सकते हो, या फिर सी वन दे सकते हो, या फिर ओके. सो ये एक पॉइंट मुझे समझाना था. दूसरा, ये मैंने जस्टिफाई किया, ये भी किया. अब दूसरे चीज़ जो मुझे समझाना है कि आप तीन नहीं, आप और दो चार डिफाइन करो, कितने भी इवेंट डिफाइन करो, ये सारे एलिमेंट्स ऑलरेडी सैम्पल स्पेस में प्रेजेंट है. इसके भी प्रेजेंट है, इसके भी प्रेजेंट है, और इसके भी प्रेजेंट है. अंडरस्टूड? तो इसलिए हम क्या कहते हैं कि इवेंट्स के लिए सैम्पल स्पेस क्या होता है? यूनिवर्सल सेट होता है. उसके बाहर से ना तो कुछ आएगा, ना ही कुछ ये होगा, ठीक है. तो इस वक्त हम यहीं पे स्टॉप करेंगे. आज हमने देखा है, रिवीजन देखा है हमने, डिटर्मिनिस्टिक और नॉन डिटर्मिनिस्टिक एक्सपेरिमेंट देखा है, सैम्पल स्पेस क्या होता है वो देखा है, और इवेंट्स हमने देखा है. ओके, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे टाइप्स ऑफ इवेंट्स. ओके, सो नाउ प्लीज आंसर योर रोल कॉल्स. और जिन्होंने भी पिछला दिवाली के पहले का कुछ मैंने चार पाँच क्वेश्चंस दिए थे न्यूमेरिकल्स, तो वो नहीं किए हैं, तो उन लोगों ने जल्द से जल्द वो करना है, ठीक है. देन यू विल बी इन द लूप. तो प्लीज गिव योर आंसर योर रोल कॉल्स. आज की डेट है 9/11/2021. And I always mention or record the options. Okay. So I will recall. Please tell me your roll calls. 001. 1. Hey, kya? Present. Please unmute and tell me. And the next 2-3 students will be ready. Okay. प्रेजेंट है सर? ओके, प्रेजेंट है ना, ठीक. नहीं नहीं सर, दिस इज माय फर्स्ट लेक्चर, सो आई डोंट नो माय रोल नंबर. ओके, तो आप अपना नाम बता दीजिए, और जब भी आपको रोल नंबर मिलेगा मुझे नोटिफाई कीजिए, आइदर ऑन पर्सन और ग्रुप, क्लास में भी एट द एंड बता सकते हैं. नाम बताइए बेटा आपका. शैलेश लोखंडे. अच्छा, यू वेयर देयर टुडे. ओके, नो प्रॉब्लम, मैं यहां पे लिख के रखता हूं, है ना. अच्छा, आज के तीनों स्टूडेंट ना,
देवेश यादव है, देवेंद्र यादव है, ओके ठीक है, जब भी आपका अटेंडेंस मिलेगा ना तो मुझे बता देना, डोंट वरी। मैं सर ऋतिक टेम्बे, ऋतिक ठीक है, पहले ठीक है, ज्ञानेश्वर ठीक है, जिनके रोल नंबर है उन्होंने बता दीजिए पहले, ज्ञानेश्वर पवार, और कोई, हाँ और कोई है बेटा, संतोष मुळे, कोई एक बोलेगा तो मुझे सुनाई देगा, यस सर, ज्ञानेश्वर चव्हाण, ओके ओके, आई स्टॉप रिकॉर्डिंग नाउ, जस्ट अ मिनट।